अच्छा जमील भाई, एक मुंह पका खुर पका, मुंह खुर की बीमारी कहते हैं, जिसमें मुंह है मछाले पड़ जाए, पैर में छाले पड़ जाए। भाई डंगर पाँवों से आ जा, मुंह से आ जा। हाँ 1-1.5 किलो पानी पका के हाँ उसमें पहिया फटकड़ी डाल के, हाँ। पहिया से अंदर नून डाल के, अच्छा। इतने नीम के पत्ते डाल के हाँ। उबाली दे के अंदर बाहर से सारे में मुंह धो दो उसका। अच्छा। मुंह धो के पाँव धो के 2-4 बारी धो दो, बिल्कुल डंगर अपना सेट हो जाएगा। ठीक।